मैं अपने आईफोन को जब भी चार्जिंग पे लगाता हूँ तो मेरा फ़ोन कुछ इस तरह से बताता है। Charging now. अब ये करने के लिए सिंपली आपने आईफोन के अंदर शॉर्टकट्स की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ऑटोमेशन के अंदर आने के बाद यहाँ से आपने प्लस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ से चार्जर वाले ऑप्शन के ऊपर आ जाना है। यहाँ से आप इसको रन इमीडिएटली के ऊपर क्लिक करने के बाद इसे यहाँ से नेक्स्ट कर दें। आपको सामने ही एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्पीक टेक्स्ट का। यहाँ पे आपने सिंपली वो लिख देना है जो भी आप चाहते हैं कि आपका आईफोन बोले चार्जर कनेक्ट होने पे। देन सिंपली आप यहाँ से जैसे ही डन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका प्रोसीजर कंप्लीट हो गया है। अब इस वीडियो को अपने आईफोन वाले दोस्त के साथ शेयर करें जिसको अभी तक इस चीज का नहीं पता।